नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे राजस्थान के प्रसिद्ध लोक देवता बाबा रामदेव जी का इतिहास और उनसे जुड़ी कुछ खास बातें। बाबू हड़बू रामदेव जी मांग लिया मेहा, पांचों पीर पधार जो गोगा जी जेहा। पीरों के पीर रामसा पीर हिंदू मुस्लिम एकता के लिए हुए सैकड़ों चमत्कारिक संतों और सूफियों में से एक थे। बाबा रामदेव को द्वारकाधीश भगवान श्री कृष्ण का अवतार माना जाता है। हिंदू मुस्लिम एकता के प्रतीक बाबा रामदेव के समाधि स्थल रूनीचा में मेला लगता है और यहाँ भारत और पाकिस्तान से लाखों की संख्या में लोग आते हैं। बाबा रामदेव का जन्म उडू काश्मीर बाड़मेर में विक्रम संवत 1409 को पिता अजमल जी और माता मैणादेव के घर हुआ था। विक्रम संवत 1442 को उन्होंने रूनीचा में जीवित समाधि ली। बाबा रामदेव ने छुआछूत के खिलाफ कार्य कर दलित हिंदुओं का पक्ष ही नहीं लिया, बल्कि उन्होंने हिंदू और मुसलमानों के बीच एकता और भाईचारे को बढ़ाकर शांति से रहने की शिक्षा भी दी। वे पोखरण के शासक भी रहे, लेकिन उन्होंने राजा बनकर नहीं अपितु जन सेवक बनकर गरीबों, दलितों, असाध्य रोगग्रस्त रोगियों और जरूरतमंद की सेवा की। इस बीच उन्होंने विदेशी आक्रांताओं से लोहा भी लिया। बाबा रामदेव जन्म से क्षत्रिय थे, लेकिन उन्होंने डालीबाई नामक एक मेघवाल कन्या को अपने घर बहन बेटी की तरह रखकर पालन पोषण कर समाज को सांप्रदायिक सद्भाव का संदेश दिया। रामदेव बाबा को डालीबाई एक पेड़ के नीचे मिली थी। यह पेड़ मंदिर से 3 किलोमीटर दूर हाईवे के पास बताया जाता है। बाबा रामदेव द्वारा किए गए चमत्कारों को पर्चा कहा जाता है। बाबा रामदेव ने कुल 24 पर्चे दिए थे, जिनमें 5 प्रमुख थे। जिनमें पहला पर्चा भैरव राक्षस से संबंधित था। भैरव राक्षस ने पोखरण में आतंक मचा रखा था। इस बात का उल्लेख मोहनोत नैणसी द्वारा रचित मारवाड़ रा परगना विविधत नामक पुस्तक में भी मिलता है। बाबा रामदेव ने इस क्षेत्र को भैरव राक्षस के आतंक से मुक्त किया था तथा अपने गुरु बालीनाथ जी के धर्म का पालन किया था। बाबा रामदेव ने दूसरा पर्चा मक्का से आए 5 पीरों को दिया था। बाबा रामदेव की प्रसिद्धि से चिंतित होकर मक्का से आए 5 पीरों ने रामदेव जी की परीक्षा लेनी चाहिए थी। तब उन्होंने मक्का से उनके कटोरे मंगाने का आग्रह किया। बाबा रामदेव ने अपने चमत्कार से उन पीरों के लिए मक्का से उनके लिए कटोरे मंगवा दिए। ये सब देखकर पांचों पीर नतमस्तक हो गए और कहा कि आज से आपको पीरों का पीर माना जाएगा। पश्चिमी राजस्थान में पेयजल संकट को देखते हुए बाबा रामदेव ने यहाँ एक तालाब खुदवाया, जिसे आज राम सरोवर कहा जाता है। यह तालाब बाबा की समाधि के दक्षिण में स्थित है। बाबा रामदेव जी के मंदिर के निकट ही पर्चा बावड़ी स्थित है, जिसका निर्माण विक्रम संवत 1897 को पूरा हुआ था। माना जाता है कि इसका निर्माण बाबा रामदेव जी के आदेश अनुसार बनिया बोयता ने करवाया था। रूनीचा में जिस जगह बाबा ने समाधि ली, उस जगह बीकानेर के राजा गंगा सिंह ने भव्य मंदिर बनवाया। इस मंदिर में बाबा की समाधि के अलावा उनके परिवार वालों की भी समाधि है। मंदिर परिसर में बाबा की धर्म बहन डालीबाई की समाधि कंगन व राम झरोखा स्थित है। बाबा ने यहाँ जीवित समाधि ली थी।